अस्सलाम वालेकुम। यार हमारे बहुत से दोस्तों का और भाइयों का सवाल है कि यार ये जो कूलिंग फ़ैन है, प्रोसेसर कूलिंग फ़ैन, इसको हम कैसे निकालें और उसको दोबारा इंस्टॉल कैसे करें। ठीक है, तो अब आज के इस वीडियो में मैं आपको ये निकाल के भी दिखाऊँगा और उसको दोबारा इंस्टॉल करके भी दिखाऊँगा। तो चलें फिर इसको निकालते हैं। तो सबसे पहले इसको निकालने के लिए ना इसकी यहाँ पर ये केबल होती है, ये जो सीधा मदरबोर्ड के साथ अटैच होती है। ठीक है, इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे। ये निकल गई। अब ये फ़ैन बिल्कुल अलग हो गया इसके से। ठीक है, इससे अलग हो गया मदरबोर्ड से। अब अगर हम गौर से देखेंगे तो जो ये लॉक है ना इसके, ये इसके 4 लॉक होते हैं। सबसे पहली बात तो ये 4 लॉक, एक ये। ठीक है, अब जो ये लॉक है ना इनके ऊपर एक एरो का निशान है। ये देखें, ये किस साइड पे है ना, तो उसको इस साइड पे घुमा देंगे। ठीक है, घुमा दिया। इसी तरह आप चारों को घुमाना है। पहले सबसे पहले घुमा देते हैं इनको। अब ये हमारा फ़ैन अनलॉक हो गया। ठीक है, अब हम इसको बहुत ही आराम से निकाल लेंगे। ये तो जैसे कि आप देख सकते हैं फ़ैन हमारा निकल चुका है आराम से। ठीक है, ये बिल्कुल हमारा फ़ैन बाहर आ चुका है। ठीक हो गया यार। उम्मीद है कि अब आप सब भाइयों को पता चल गया होगा कि इस फ़ैन को निकालना कैसे है। तो अब मैं आपको इसको दोबारा फिक्स करके दिखाता हूँ। तो इसको फिक्स करने के लिए जैसे हमने इसको निकाला था जिस तरह से, उससे ये मदरबोर्ड के ना 4 डॉट्स बने हैं। ठीक है, ये जो इसकी ये वाइट वाली चीज़ें हैं ना, ये वाली, ये इन डॉट्स के अंदर डाल दो। ये डल गई। अब बस वैसे ही बिल्कुल आराम से इसको लॉक को पीछे कर दें। ये लॉक पीछे हो गए। तो ये लेब हमारा फ़ैन बिल्कुल फिक्स हो चुका है। ये देखें बिल्कुल मजबूत। और अब इसकी ये तार वापस लेंगे और इसको इसमें लगा देंगे इस लॉक के अंदर। ले हमारा फ़ैन बिल्कुल रेडी हो चुका है दोबारा लग के। तो मैं आपको एक दफ़ा चला के दिखा देता हूँ। ठीक है, तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फ़ैन बिल्कुल वर्किंग और बिल्कुल ऐसे ही चल रहा है ये। ठीक है, तो यार उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।